Our next chapter is circles. This chapter you have studied in class 9. Here we will study after that. Means tangents of circle. Tangents of circle. So what is the relation between a line and a circle? The relation between. A line and a circle. A circle is here. You can draw a line anywhere. Second, a circle is here. You can draw a line like this. Here is a circle and you can draw a line which intersects the circle at only one point. See here. There is three possibility to draw a circle and a line. We can draw them separately. Means ek circle banaye, ek line banaye, koi relation nahi hai. Ek circle banaye, ek line banaye, such that the line intersect the circle at two points and a circle and a line which have one point common. So this line is called secant. इसका नाम क्या होता है? A line which intersect the circle at two point is called secant. Whereas a line which intersect a circle at point one point is called tangent. It is a tangent. So these are the three relations between a line and a circle. एक circle और एक line में ये relation हो सकते हैं. और इसके अलावा कोई रिलेशन नहीं हो सकता है. अंडरस्टूड? ये आ गया होगा समझ में. नेक्स्ट, नंबर ऑफ टेंजेंट्स टू अ सर्कल. नंबर ऑफ टेंजेंट्स to a circle. If a point, number of tangents to a circle, if a point, suppose in first case, inside the circle, inside the circle. See here, a circle is given. And suppose a point is given inside the circle. So from inside, if you draw a line, it will intersect the circle at two points. Means no tangents can be drawn. No tangents. Once again, if a point is given inside a circle, अगर एक point किसी circle के अंदर दिया हुआ है और वहां से उस पर कोई tangent खींचना है तो कितने tangents खींचे जा सकते हैं? नो टेंजेंट्स, कोई भी टेंजेंट्स नहीं खींचा जा सकता है. सेकेंड, इफ अ पॉइंट इज ऑन द सर्कल, सपोज अ सर्कल इज गिवन, अ पॉइंट इज हियर, तो हाउ मेनी टेंजेंट्स कैन बी ड्रॉन? वन टेंजेंट कैन बी ड्रॉन. एंड थर्ड, if a point is outside the circle, if point is outside the circle, suppose here is a circle and here is a point, so how many tangents can be drawn? Two tangents can be drawn. Number of tangents can be drawn, two. टू टेंजेंट्स कैन बी ड्रॉन. मीन्स एक सर्कल पर हम अधिक से अधिक कितने टेंजेंट्स खींच सकते हैं? दो. कम से कम कितना? एक भी नहीं. अंडरस्टूड? सी हियर, यहां हम क्या करें, नंबर ऑफ टेंजेंट्स टू ए सर्कल इफ अ पॉइंट इनसाइड द सर्कल नो टेंजेंट्स कैन बी ड्रॉन, इफ अ पॉइंट इज ऑन द सर्कल one tangent can be drawn,
If a point is outside the circle, two tangents can be drawn. इतने tangents draw किए जा सकते हैं. Tangents means what is a tangent? A line which intersect a circle at one point. A line which intersect a circle at one point. Okay, ये draw कर लो figure. Okay, students, have you noted it? Hello. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Next is our theorem. Chillao mat isme bhai. Who is shouting here? Mute yourself. Now theorem number 10.1. The tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact. The tangent at any point. The tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius. The tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of intersection, point of contact. See here, what is given here? A circle is given, a tangent is given. Let this tangent is XY and this is the center of the circle. This is the point of contact P. If you draw OP radius, this OP will be perpendicular to this tangent XY. This OP will be perpendicular to XY. So here it is given that XY is the tangent to the circle at point P and O is the center of the circle. We have to prove OP is perpendicular to XY. In proof, proof may take some more points, take some points OQ, OR on the XY other than P. Let us take some points on the tangent XY other than P. Let us take some points Q and R. Let us take some points Q and R on this tangent XY other than P.
join these points with the center of the circle. Join OQ and OR. Join OQ and OR. Since, see here, what is the meaning of a tangent? Tangent means a line which intersect a circle at one point. Tangent means a line which intersect a circle at one point. So this point P lies on the circle, and the points Q and R are. Morning, sir. Hello. What happened? Hello. See here. Continue, sir. A line and tangent, a line and circle has only one point in common. Line or circle mein keval ek point common hota hai. So here we'll write, since the point P is the only common point to the tangent XY and the circle. See here, the point P is the only common point to this tangent XY and the circle. So Q and R are outside of the circle. Therefore, Q and R are in the exterior of the circle. See here, Q and R is in the exterior of the circle, means they are greater than radius. Yeah, OQ and OR, agar Q out of the circle hai, it means it is greater than radius. OR is also out of the circle, it means it is greater than radius. So we can say here ki OP is less than OQ, and OP is less than OR. नाइन्थ में एक थ्योरम पढ़े थे. नाइन्थ में यू हैव स्टडीड वन थ्योरम कि एक लाइन पे थ्रू अ लाइन टू अ लाइन इफ परपेंडिकुलर आर इफ लाइन्स आर ड्रॉन फ्रॉम अ पॉइंट ऑन अ लाइन ए पॉइंट आउटसाइड फ्रॉम ए पॉइंट आउटसाइड द लाइन्स ड्रॉन द शॉर्टेस्ट विल बी परपेंडिकुलर. नाइन्थ में एक थ्योरम था कि if we draw some lines from a point outside of a line, then the shortest will be perpendicular to that. ये ninth का theorem थोड़ा सा याद कर लो. क्या था यह theorem? यहाँ पर देखो, ये एक अगर line है, इस line के बाहर कोई point है, इस point से जितनी भी line इस पे draw की जाएगी, the shortest will be perpendicular to it. जो छोटी होगी वो इस पे क्या होगी? परपेंडिकुलर होगी. तो हियर व्हाट वी सी हियर कि ओपी इज द शॉर्टेस्ट ऑफ ऑल द लाइंस ड्रॉन टू एक्स वाई फ्रॉम दिस पॉइंट ओ. यहां देखो, पॉइंट ओ से एक्स वाई पर जितनी भी लाइन खींची जाएंगी उसमें सबसे शॉर्टेस्ट क्या होगा? ओपी. देयरफॉर ओपी इज परपेंडिकुलर टू, देयरफॉर ओपी इज परपेंडिकुलर टू एक्स वाई, प्रूव्ड. See it. If you have any question, you can ask. Please explain. कौन सा समझा दे? Hello. फिर से समझा दीजिए इसे. फिर से क्या होता है? फिर से means what? Simply read this theorem. This theorem tells us that
कि दिस टेंजेंट टेंजेंट पर अगर सेंटर से कोई लाइन पर पॉइंट ऑफ कांटेक्ट पे खींचोगे, रेडियस खींचोगे, तो बोथ विल बी परपेंडिकुलर टू ईच अदर. टेंजेंट एट एनी पॉइंट ऑफ ए सर्कल इज परपेंडिकुलर टू द रेडियस एट द पॉइंट ऑफ कांटेक्ट थ्रू द पॉइंट ऑफ कांटेक्ट. पॉइंट ऑफ कांटेक्ट से जो रेडियस खींचा जाएगा वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होगा. इसको हमने लिख लिया. हमने इस पॉइंट P के अलावा QR दो पॉइंट ले लिया. P इज कॉमन टू सर्कल एंड XY, बट Q एंड R आर आउटसाइड. इट मीन्स कि OQ इज ग्रेटर देन OP एंड OR इज ऑल्सो ग्रेटर देन OP. मीन्स OP इज द शॉर्टेस्ट ऑफ ऑल द लाइन सेगमेंट्स ड्रॉन फ्रॉम द पॉइंट O टू द XY, सो OP विल बी परपेंडिकुलर टू XY. सर हो गया. ओके सर हो गया. सर हो गया. ओके नाउ हो गया सर. कम टू एक्सरसाइज 10.1. इन एक्सरसाइज 10.1 हाउ मेनी टेंजेंट्स कैन अ सर्कल हैव. तो हाउ मेनी टेंजेंट्स अ सर्कल कैन हैव. तो ए सर्कल कैन हैव मैक्सिमम टू टेंजेंट्स, मिनिमम नो टेंजेंट्स. मींस ए सर्कल कैन हैव जीरो टेंजेंट, वन टेंजेंट एंड मैक्सिमम टू टेंजेंट. एक सर्कल पे कितने टेंजेंट्स हो सकते हैं? अधिकतम दो और मिनिमम एक भी नहीं. मैक्सिमम टू. नाउ फिल इन द ब्लैंक्स. ए टेंजेंट टू अ सर्कल इंटरसेक्ट इट इन ओनली वन पॉइंट. वन पॉइंट. अ लाइन इंटरसेक्टिंग अ सर्कल इन टू पॉइंट्स इज कॉल्ड अ टेंजेंट. ए सर्कल हैव टू पैरेलल टेंजेंट्स एट द मोस्ट. नाउ सी हियर, पैरेलल टेंजेंट्स की बात ये कह रहा है. पैरेलल का मतलब है कि अगर एक टेंजेंट यहां है तो ठीक इसका डायमेट्रिकली अपोजिट पॉइंट पे, डायमेट्रिकली अपोजिट मींस डायमीटर के दो एंड पे ही दो पैरेलल टेंजेंट्स हो सकती हैं. इसके अलावा और कोई पैरेलल टेंजेंट नहीं हो सकती. मतलब अगर किसी सर्कल के पैरेलल टेंजेंट्स ड्रॉ करने हैं तो व्हाट विल यू डू, ड्रॉ इट्स डायमीटर और डायमीटर के दोनों तरफ जो टेंजेंट्स होंगे विल बी पैरेलल टू ईच अदर. सर पहले वाला का इनफिनाइट दे रहे हैं. क्या बोल रहा है? हेलो. हाँ जी. हेलो. क्या पहले वाले का इनफिनाइट दे रहा सर? क्या इनफिनाइट होगा सर? एक सर्कल का अगर हम ऐसे खींचते हैं इस पे हाउ मेनी पॉइंट्स आर देयर? इनफिनाइट. तो एट ईच पॉइंट वी कैन ड्रॉ अ सर्कल. इसका आंसर ये इसीलिए इनफिनाइट दे रहा है. यहाँ पर क्या होगा? एट ईच पॉइंट वी कैन ड्रॉ अ टेंजेंट. ए सर्कल कैन हैव इनफिनाइट पॉइंट्स एंड एट ईच पॉइंट वी कैन ड्रॉ अ सर्कल. इसलिए इसका आंसर वन दिया हुआ है, इनफिनाइट दिया हुआ है. ओके. एक सर्कल के इनफाइनाइट टेंजेंट्स क्यों होंगे बेटा? क्योंकि एक सर्कल इनफाइनाइट पॉइंट से बना हुआ है. एट एवरी पॉइंट, एट ईच पॉइंट वी कैन ड्रॉ अ सर्कल. नाउ क्वेश्चन नंबर थर्ड, एक्सरसाइज 10.1.
माइक को बंद रखो, अगर कुछ पूछना नहीं हो बेटा ना तो माइक को बंद रखो, म्यूट योर सेल्फ, म्यूट योर सेल्फ। हेलो हाँ सर, म्यूट कर लो, म्यूट करो। क्वेश्चन नंबर थर्ड, टेंजेंट पी क्यू एट अ पॉइंट पी ऑफ ए सर्कल ऑफ रेडियस 5 सेंटीमीटर मीट्स अ लाइन थ्रू द सेंटर ओ एट अ पॉइंट क्यू सो दैट ओ क्यू इक्वल टू 12 सेंटीमीटर लेंथ पी क्यू इज। टेंजेंट पी क्यू एट पॉइंट पी, एक सर्कल बनाओ, यहां पॉइंट पी ले लिए, एक टेंजेंट है एट पॉइंट पी टू अ सर्कल ऑफ रेडियस 5 सेंटीमीटर, इट्स रेडियस इज 5 सेंटीमीटर। तो अकॉर्डिंग टू थ्योरम दिस एंगल विल बी राइट एंगल, दिस इज ओ, दिस इज क्यू, ज्वाइन दिस एंड ओ क्यू इज 12 सेंटीमीटर, दिस लेंथ इज 12 सेंटीमीटर, वी नीड टू फाइंड पी क्यू। तो व्हाट विल बी द लेंथ ऑफ दिस पी क्यू, पी क्यू फाइंड करो बाय पाइथागोरस थ्योरम। कैन यू फाइंड दिस पी क्यू, फाइंड कर सकते हो? अदर इज अ सेकेंड टू द सर्कल। इन क्वेश्चन नंबर फोर ड्रॉ अ सर्कल एंड टू लाइन्स parallel to a given line such that one is a tangent and the other a secant to the circle. Draw a circle and two lines parallel to given line. See here, यहाँ एक circle खींच लिए, यहाँ कोई एक line खींचो, इस line के parallel, let this line is xy. 169 answer आ रहा है। कितना आ रहा है? 169। मुंह बंद रख के और चुपचाप रहो, मुंह बंद रख सकते हो ना। सी हियर, एक्स वाई ड्रॉ अ लाइन, वी हैव टू ड्रॉ टू पैरेलल लाइंस टू दिस लाइन सच दैट वन विल बी अ टेंजेंट। हाँ जी, हेलो हेलो, यस सर, हु इज स्पीकिंग? हेलो, ड्रा लाइन, यहां एक लाइन खींचना है, इसके पैरेलल दो लाइन खींचना है सच दैट वन विल बी अ टेंजेंट टू दिस सर्कल एंड अनदर विल बी अ सेकेंट, और दूसरा क्या होना चाहिए, सेकेंट होना चाहिए। तो मान लो ये लाइन है, इसके पैरेलल किसी पॉइंट पे यहाँ एक लाइन खींचना है, क्या करना है हमें, एक्स वाई के पैरेलल यहाँ पर एक लाइन खींचना है या इसके सेंटर पे एक लाइन खींचना है जो इसके पैरेलल हो। तो इसके पैरेलल यहां एक लाइन खींचने के लिए व्हाट शैल वी डू, हम लोग एक लाइन खींचेंगे ऐसे, इट इज ओ। सी हियर, थ्रू दिस पॉइंट, थ्रू पॉइंट पी एंड थ्रू पॉइंट ओ वी नीड टू ड्रॉ लाइन पैरेलल टू एक्स वाई। तो एक्स वाई के पैरेलल लाइन खींचने के लिए हम लोग क्या करेंगे, व्हाट शैल वी डू, यहां जो एंगल बना है यहां एक आर्क कट करोगे, इट इज अ कंस्ट्रक्शन, यहां एक आर्क कट करोगे, इसके बराबर यहां से इधर उल्टा तरफ एक आर्क कट करोगे, मेजर दिस एंगल एंड कट हियर, यहां पे कट करो, इस पॉइंट को मिलाते हुए ऐसे लाइन चली जाएगी, दिस इज अ सेकेंट, दिस इज अ सेकेंट और डायमीटर, वी कैन से इट इज अ डायमीटर और सेकेंट। फिर से समझो, एक्स वाई एक लाइन खींचे, इसके सेंटर से कोई एक लाइन खींच लो या किसी और पॉइंट से ही ले लो, सपोज इट इज नॉट सेंटर, सेंटर कहीं और ले लो, ये एक लाइन यहां से इस पर ड्रॉ कर दो, यहां से एक लाइन हमने ड्रॉ किया इस किसी एक पॉइंट पे, सपोज दिस पॉइंट इज एम, थ्रू दिस एम वी हैव टू ड्रॉ अ लाइन पैरेलल टू एक्स वाई, एक्स वाई के पैरेलल एक लाइन खींचना है पॉइंट एम से। तो पैरेलल लाइन खींचने का तरीका क्या है, व्हाट इज द मेथड, यहां एक आर्क कट करो, कट एन आर्क ऑफ एनी लेंथ, यहाँ किसी भी लेंथ का आर्क कट करो, उसी के मेजर का यहाँ रख के ऊपर की तरफ कट करो,
यहां भी कट करो एक, यहां भी इस पॉइंट से ऊपर की तरफ उसी मेजर का आर्क कट कर दो। नाउ मेजर दिस एंगल, इस एंगल को मेजर करो, यहां रख के कट करो, फिर यहां रख के कट करो, यहां से इसको मिलाते हुए एक लाइन खींच दो, यहां से इसको मिलाते हुए एक लाइन खींच दो। दिस बोथ लाइंस, इसको अगर एल कहते हैं इसको एम, दिस एल एंड एम आर पैरेलल टू एक्स वाई। वाई सी यार अल्टरनेट एंगल बराबर बनाया तुमने, ये एंगल इसके बराबर है, अल्टरनेट है, सो दिस लाइन विल बी पैरेलल, एंड ऑल्सो दिस एंगल इज इक्वल टू दिस एंगल, दिस आर ऑल्सो अल्टरनेट एंगल, सो दिस लाइन विल बी पैरेलल टू दिस। इन दिस वे एल विल बी पैरेलल टू एम विल बी पैरेलल टू एक्स वाई। सो आई वेयर लिसन मी, एल इज अ सेकेंट एंड एम इज अ टेंजेंट। हाँ बोलो क्या बोल रहे हो। हेलो आया समझ में ये? नहीं आया सर। नो। हेलो नो सर। नो सर। सर नो सर। तो आर्क कट किए उसके बाद से थोड़ा बता दे, फिर से समझो। वन सेकेंड, फिर से समझो। यहां करना है कि एक लाइन के पैरेलल दो लाइन खींचनी है, सो दैट कि वन will be a tangent to a circle, another will be a secant to a circle. ये circle है, इसके outside एक line हमने draw कर लिया, this line is xy. इसके parallel हमें दो line draw करनी है, so that one will be a tangent and another will be a secant. तो इस सर्कल के ऊपर कोई पॉइंट या इसके अंदर कोई हम एक ऐसा पॉइंट ले लिए जिसका नाम कुछ लिख दो, लेट इट इज एम। एम से इस पर एक लाइन ड्रॉ कर दो, जरूरी नहीं कि सीधी होगी, टेढ़ी भी ड्रॉ कर सकते हो। इस पॉइंट को हमने पी लिख दिया, सी हियर, जो लाइन पी से जाएगी, सी हियर जो लाइन पी से होकर जाएगी, तो पी इज द पॉइंट ऑफ कंटेक्ट। अच्छा इसको सेंटर से होके जाना होगा, इधर कहीं सेंटर होगा, सेंटर से ही लाइन लेंगे, तो ये लाइन यहाँ P है, P पर इसके पैरेलल लाइन खींचना है और यहाँ भी इसके पैरेलल एक लाइन खींचना है। तो सी ही है, यहाँ से इसके पैरेलल एक लाइन P से जानी है, तो यहाँ पर एक एंगल बनाओगे, क्या करोगे, मेक अ एंगल हियर, सेंटर से इस पर जो लाइन आएगी, पहले देखो सेंटर से हम यहाँ एक टेंजेंट पहले ड्रॉ कर लेते हैं, तो सेंटर से इस पर जो टेंजेंट होता है वो राइट एंगल होता है, तो यहाँ राइट एंगल बनाओ, यहाँ राइट एंगल बनाओ, एक आर्क कट करो, फिर आर्क ऐसे यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करो, विच इज मेकिंग एन एंगल ऑफ राइट एंगल हियर। यहाँ एक 90 डिग्री का एंगल बना रहा हो, तो ये लाइन जो हमारा है इसका नाम कुछ लिखो एल, दिस एल इज अ टेंजेंट। एल यहां क्या हो गया हमारा, एल इज अ टेंजेंट। ध्यान से देखो, सेंटर से जो लाइन यहां परपेंडिकुलर राइट एंगल बनाएगा वो क्या होगा, विल बी टेंजेंट, तो ये टेंजेंट हो गया। नाउ इसके पैरेलल यहां से एक हमें लाइन खींचना है और इसी के पैरेलल नीचे भी एक लाइन चाहिए, ये एंगल भी 90 डिग्री का चाहिए, तो यहां पर राइट एंगल बनाने के लिए 90 का एंगल है तो इस साइड में 90 का एंगल बना दो, ये राइट एंगल है तो इसका इधर अल्टरनेट एंगल राइट एंगल बना दो हियर एम पर, तो राइट एंगल बनाने के लिए इधर कट करोगे 1 2 ऐसे कट करोगे, यहां से इसको मिलाते हुए लाइन खींचो, दिस विल बी अर सिकेंट, ये एक सिकेंट हो गया, लेट इट एम, तो दिस एल एम एन ये तीनों क्या हो गए, आपस में पैरेलल हो गए। वाई ये एंगल राइट एंगल होना चाहिए, यह एंगल भी राइट एंगल, तो कोरेस्पोंडिंग एंगल बराबर हो गया, इसका अल्टरनेट एंगल यहाँ बराबर है, तो इन दिस वे दिस थ्री लाइंस आर पैरेलल वेयर एल इज टेंजेंट, एम इज सेकेंट एंड दिस इज आउटसाइड ऑफ द सर्कल। ये क्या है, ये आउटसाइड ऑफ द सर्कल है। यस सर समझ। नेक्स्ट है, नेक्स्ट थ्योरम 10.2, इधर से आगे दीजिए, उधर से आऊं,
नेक्स्ट इज थ्योरम 10.2. इट इज वेरी सिंपल. फ्रॉम अ पॉइंट आउटसाइड ऑफ द सर्कल वी कैन ड्रॉ टू टेंजेंट्स. फ्रॉम अ पॉइंट आउटसाइड ऑफ सर्कल हाउ मेनी टेंजेंट्स कैन बी ड्रॉन. टू टेंजेंट्स कैन बी ड्रॉन. टू. अब ये दोनों सर्कल में रिलेशन क्या होगा. लेंथ ऑफ बोथ द टेंजेंट्स विल बी इक्वल इफ अ सर्कल इज बी. दिस इज थ्योरम नंबर 10.2. सपोज टू टेंजेंट्स आर ड्रॉन फ्रॉम पॉइंट पी टू अ सर्कल. दिस पी क्यू एंड पी आर टू टेंजेंट्स ड्रॉन टू दिस सर्कल फ्रॉम पॉइंट पी. तो दिस पी क्यू लेंथ ऑफ पी क्यू विल बी इक्वल टू लेंथ ऑफ पी आर. दोनों का लेंथ क्या होगा. इक्वल होगा. दिस वी हैव टू प्रूव. तो हाउ शैल वी प्रूव. लेट इट बी सेंटर. सेंटर से इसको मिलाओगे तो इट विल बी राइट एंगल अकॉर्डिंग टू थ्योरम नंबर 10.1. थ्योरम नंबर 10.1 में हम लोगों ने क्या पढ़ा कि सेंटर से पॉइंट ऑफ कॉन्टेक्ट को जो रेडियस मिलाएगा वो टेंजेंट पे परपेंडिकुलर होगा. सिमिलरली दिस विल बी ऑल्सो परपेंडिकुलर. नाउ ज्वाइन दिस ओपी. ओपी को हमने ज्वाइन कर लिया. कंपेयर दिस ट्रेंगल एंड दिस ट्रेंगल. कंपेयर ट्रेंगल ओ क्यू पी एंड ट्रेंगल ओ आर पी. सी हियर राइट एंगल राइट एंगल. दिस इज रेडियस एंड रेडियस विल बी इक्वल एंड ओपी इज कॉमन. इन दोनों ट्रेंगल में देखो क्या क्या मिल रहा है. राइट एंगल राइट एंगल. रेडियस ऑफ सेम सर्कल ओ क्यू इक्वल्स टू ओ आर एंड ओपी इज कॉमन टू बोथ दी ट्रेंगल्स. सो ट्रेंगल ओ क्यू पी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्रेंगल. ट्रेंगल ओ क्यू पी इज कॉन्ग्रुएंट टू ट्रेंगल ओ आर पी. By which congruency? RHS. So if these two triangles are congruent, so by CPCT, PQ will be equals to PR. By CPCT, this PQ will be equals to PR. Only two theorems are in this chapter. इस chapter में केवल दो theorem है, दो exercise है. One exercise we have already finished. In second exercise, try questions yourself. फिर जो नहीं आएगा वो कल discuss किया जाएगा. इसमें केवल दो theorem है. एक है कि tangent को center से जो radius मिलाएगी वो उस पर perpendicular होगी, या tangent radius पे perpendicular होगा जो point of contact से खींचा जाएगा. पहला theorem. Second theorem is what? टेंजेंट्स ड्रॉन टू द सर्कल फ्रॉम आउटसाइड ऑफ पॉइंट आर इक्वल इन लेंथ. एक पॉइंट है जो सर्कल के बाहर है, वहां से जो दो टेंजेंट ड्रॉ किए जाएंगे देयर लेंथ विल बी इक्वल. पी क्यू विल बी इक्वल टू पी आर. समझ गए. हेलो. यस सर. यस सर. अब इसमें जो क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज 10.2 का है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड ये मल्टीपल. सर एक क्वेश्चन. हाँ बोलो सर. इज अ कॉर्ड कैन बी अ सेकंड. इज अ कॉर्ड कैन बी अ सेकंड. ये देखो, अगर कॉर्ड, कॉर्ड का मतलब होता है यहां से यहीं तक रहना, तो इसको सेकंड तो बोल नहीं सकते. यस सर. सेकंड माने जो बाहर निकल जाए. सेकंड का मतलब क्या होता है, जो बाहर निकल जाए. अगर इसको बाहर तक खींचा जाएगा तो हो सकता है, लेकिन कॉर्ड का मतलब ही होता है. कॉर्ड मींस अ लाइन सेगमेंट. कॉर्ड का मतलब ध्यान से देखो, कॉर्ड इज अ लाइन सेगमेंट, सेकेंट इज अ लाइन. एंड व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन लाइन एंड लाइन सेगमेंट. लाइन और लाइन सेगमेंट हैज नो एंडिंग. लाइन हैज नो एंडिंग. तो हो जाएगा कॉर्ड. कॉर्ड कभी सेकेंट नहीं हो सकता. कॉर्ड को सेकेंट नहीं. ओके सर. कॉर्ड का. और किसी का कोई डाउट. रौनक आर यू हियर. सर सर आया तुम्हारा आंसर वो. नो सर, वो काम मिस्टेक हो रहा था, बता दीजिए. यहाँ जो तुमने लिखा था ना, बीसी इज इक्वल टू 30/√3-1. बेटा डोंट पुट द वैल्यू ऑफ दिस इरेशनल नंबर इन डेनोमिनेटर. इसका कभी भी डेनोमिनेटर में नहीं बैठाते हैं. रेशनलाइज इट फर्स्ट. इसको जब रेशनलाइज करोगे तो यू गेट 15 इंटू अंडर रूट 3 प्लस 1.
and here will be 15 into 2.732. Multiply it, 15 to 30, 45, 48. So 5, 109, 15, 30, 40. Yeah, aayega. Like this. कभी भी डेनोमिनेटर में इरेशनल का वैल्यू नहीं बैठाते हैं. अगर दिया भी है तो रेशनलाइज इट फर्स्ट देन पुट द वैल्यू. ये नाइन्थ में पढ़े थे, नाइन्थ में ये बताया साइड बुक्स वगैरह में जो पढ़े होंगे, एनसीईआरटी में नहीं. और किसी का कोई प्रॉब्लम, कोई डाउट? सर क्वेश्चन नंबर थर्ड थोड़ा एक और बता दीजिएगा. नेट प्रॉब्लम कौन सा? क्वेश्चन नंबर थर्ड सर. एक्सरसाइज सर इसी एक्सरसाइज 10.1 का है. 10.1 सर नेट प्रॉब्लम था. अच्छा ठीक है, तुम आगे एक्सरसाइज 10.2 का करो, इसका फिर पढ़ा जाएगा. सो स्टूडेंट्स बाय बाय फॉर टुडे, करो क्वेश्चन, फिर मिलते हैं कल. थैंक यू सर. थैंक यू.